कबूरी देखो आज है दही चावल और बढ़िया से खाने। देख मेरे ऊपर गरीबी छाई, देख कितना सूट फटगा, लेकिन मैं फिर भी तुम्हारों को दही चावल खुआ रही। काहे से? गर्मी पड़ रही है। मैं सोचा कि तुम्हें चक्कर ना आने, अगर चक्कर आए तो अस्पताल लुआ जाने पड़े, फिर पैसे ज्यादा लगे। हाँ चलो खाओ, डरा काहे रही, इतना स्मार्ट है हाथ से खाने। ले